नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर दीपशिखा और आज मैं आपसे बात करने आई हूं सितोप्लादी चूर्ण के बारे में। आज हम जानेंगे कि सितोप्लादी चूर्ण के क्या क्या बेनिफिट्स हैं। उसके अलावा इसे हम घर पर ही कैसे तैयार कर सकते हैं और इसे हम किस मात्रा में ले सकते हैं। सितोप्लादी चूर्ण त्रिदोष यानी कि वात पित्त कफ को बैलेंस में करता है। उसके अलावा ये पुराने से पुरानी खांसी और पेट के रोगों की बहुत ही उत्तम औषधि है। इसे घर पर बनाना भी बहुत ही आसान है और ये हमें मार्केट में भी हर आयुर्वेदिक शॉप में इजीली अवेलेबल मिलता है। तो आइए जानते हैं कि इसे हम घर पर कैसे बना सकते हैं। सिता यानी मिश्री 16 ग्राम, तुगाक्षरी यानी कि वंशलोचन 8 ग्राम, पिपली 4 ग्राम, छोटी इलायची 2 ग्राम और दालचीनी 1 ग्राम। इन सभी को महीन पीस लें और इनको मिलाकर कपड़छन कर लें। अब जानते हैं इसके औषधीय प्रयोग के बारे में। जिनको सर्दी जुकाम खांसी बने रहते हों या जो साइनस और अस्थमा से पीड़ित हों, इन सभी रोगों में इसके रिजल्ट बहुत ही अच्छे हैं। उसके अलावा जिनके लंग्स वीक हो गए हैं, चाहे टीबी की वजह से चाहे किसी और बीमारी की वजह से, ये सभी में काम करती है। ये हमारी लंग्स के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है। जब मौसम चेंज होता है तो जिन बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है, उसमें भी ये हम दे सकते हैं। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। जिनको भूख ना लगना, छाती में जलन रहना और खाए हुए भोजन का स्वाद ना आना आदि सिम्टम्स हैं, उसमें भी ये बहुत ही इफेक्टिव है। ये हम कोविड पेशेंट्स को भी दे सकते हैं क्योंकि एक तो ये हमारी लंग्स को मजबूत करती है। उसके अलावा कोविड का जो मेन सिम्टम है कि खाए हुए खाने का टेस्ट नहीं आता, उसमें भी इसके रिजल्ट काफी अच्छे हैं। जो गर्भवती महिलाएं हैं जिनमें मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम है यानी कि जी मिचलाना और वॉमिटिंग वगैरह, उसमें अगर सितोप्लादी चूर्ण में थोड़ी सी प्रवाल पिष्टी मिलाकर दी जाए तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। अगर गर्भवती महिलाएं 3 से 4 महीने सितोप्लादी चूर्ण का सेवन लगातार कर लें तो उनका गर्भ बहुत ही पुष्ट और तेजस्वी हो जाता है। उसके अलावा इसमें जो दालचीनी पाई जाती है वो हमारे हार्ट की ब्लॉकेज को भी दूर करने का काम करती है और दालचीनी हमारा मेटाबॉलिज्म तेज करके हमें पतला करने का भी काम करती है। तो आइए जानते हैं इसे हम किस मात्रा में सेवन कर सकते हैं। इसे हम 2 से 4 ग्राम सुबह शाम शहद के साथ ले सकते हैं और ये बच्चों को भी उनकी एज के हिसाब से डोज को कम करके दी जा सकती है। ये बिल्कुल ही निरापद औषधि है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, इसलिए इसे सभी सेवन कर सकते हैं। पर इसे चाहे तो आप शहद में मिला कर लें, चाहे घी या गुड़ में मिला कर लें। इसे सूखा ना लें, नहीं तो ये गले में लग जाती है और थोड़ी खांसी की प्रॉब्लम हो सकती है। मुझे उम्मीद है मेरी इस वीडियो से आपको सितोप्लादी चूर्ण के बारे में काफी नॉलेज मिल गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।